आज जब मैं अपने घर के लिए फूल तोड़ रही थी तब मैंने एक बात सोची। ये फूल सिर्फ पेड़ पर नहीं हैं, वो नीचे भी बिखरे हैं। कुछ पत्तों के नीचे छुपे हैं, कुछ ज़मीन पर गिरे हैं, फिर भी उतने ही सुंदर। तभी मुझे समझ आया कि शायद हैप्पीनेस इज़ ऑल्सो समथिंग लाइक दिस। वो हर जगह है, कभी सामने खिला हुआ है, कभी किसी कोने में छुपा हुआ है। बस हमको उसको ढूंढना है और पहचानना है। नो वन इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर आवर हैप्पीनेस एक्सेप्ट अस।